मतलब आप आपके दिमाग में ये नहीं था कि मेरे पीछे 50 क्वेश्चन बचे, क्योंकि जनरली होता क्या है कि मैंने टेक्निकल उठा लिया, उसके बाद यस, जब मैं टेक्निकल के 100 क्वेश्चन देख चुका हूँ, तो लगभग 1 घंटे के आस-पास हो चुका होता है एग्ज़ाम में और बचता 1 घंटा और मुझे 100 क्वेश्चन दिखते हैं। और उसमें भी यस, रीज़निंग यस। वाला पोर्शन जिसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला रहता है, थोड़ा-सा बच्चा नर्वस हो जाता है और उस समय आते हुए क्वेश्चन नहीं कर पाता है। बट आपने क्या किया, आपने टेक्निकल उठाया, उसके बाद आपने रीज़निंग भी उठा लिया, उसमें भी अच्छा खासा टाइम लगा और लास्ट में आपके दिमाग में, क्योंकि मॉक टेस्ट आप लगा चुके थे पहले से, तो इतना यस, माइंडसेट यस। आपने बना लिया था कि लास्ट के 10 मिनट में मैं 50 क्वेश्चन तो जीके के खींच लूँगा। तो यस सर, यस इसलिए सर। आपको उसका टेंशन नहीं हुआ एग्ज़ाम के दिन। टेंशन नहीं था सर, टेंशन नहीं था बिल्कुल भी क्योंकि मैं पूरा प्रिपेयर्ड था, मैंने पहले मॉक लगा रखे थे उसी हिसाब से, मैं पूरा माइंड मेरा सेट था। तो मेरे को कुछ उस समय वहाँ पे ये नहीं होता नहीं चलो पहले इसको स्टार्ट कर लेते हैं, इसको मेरा कन्फ्यूजन नहीं था उस समय कुछ। हाँ, मतलब एग्ज़ाम के पहले आपने नंबर ऑफ टाइम्स एग्ज़ाम दे दी थी, तो वो एग्ज़ाम में यस प्रॉब्लम सर। नहीं हुई और वहाँ सिली मिस्टेक भी नहीं हुई शायद आप